Hey everyone, in this video, I'll be talking with Abhishek, who is a 14-year-old and he started freelancing at the age of 14. And in the last 4 months, he has made over 3 to 4 lakhs as a freelancer, as a WordPress developer. Okay, so he'll be talking about his journey. He'll be talking about how he got started, why he chose WordPress development and what is his complete mindset when it comes to freelancing. Okay, you can check out the timestamps. They are in the description. Make sure that you hit the like button, share this video with your friends. Subscribe to this channel and here is the video. Abhishek, welcome to this video. Welcome to the channel. Kaise ho? And please give your brief introduction to the audience that is watching this video right now. So, hi. I'm very great right now. So, thank you so much, Ishan, first of all, for bringing me in this video. I really appreciate it. So, this is my first time and I am really fascinated, also excited also to give this to be on this podcast. So my name is Abhishek and I'm currently 14 and I'm currently in 10th class. So I started my freelancing journey when I was 13 and currently I have one agency and I'm getting freelance projects. So my freelancing journey started in September and right now I became serious in March, approximately March. So it was like in 2 to 3 months, I have earned approximately 3 to 4 lakh rupees and planning to rapidly scale up. Awesome. So tell me about your journey. Like, how did you get started at 14? First of all, why did you get started at 14 into freelancing? Why were you not watching Ninja Turtle, Doraemon and whatever other cartoon shows that I used to watch when I was of your age? I'm so jealous of you. Tell me about the journey right now. So to be honest, I felt like, there is this thing, I was feeling like I did not do something, there was, मिसिंग थी वो फीलिंग, एक मिसिंग थी फीलिंग, कुछ मिसिंग सा लग रहा था. तो व्हेन आई यूज्ड टू स्टडी, मेरा फोकस पहले ये था कि एनटीएससी क्वालिफाई वगैरह करेंगे एंड आई वाज प्रिपेयरिंग गुड फॉर दैट, बट उसमें वो नहीं आ रहा था, कुछ मिसिंग लग रहा था अपनी लाइफ से कि तुम कुछ कर नहीं रहे हो. सो ड्यू टू दैट आई स्टार्टेड दूसरे एवेन्यूज सर्च करना शुरू करे एंड देन आई फाउंड दिस freelancing and all. मैं आईटी में, मेरे को इंटरेस्ट तो थर्ड क्लास से था, थर्ड फोर्थ क्लास से. सो आई स्टार्टेड यूजिंग हैकिंग गेम्स एंड एवरीथिंग धीरे धीरे. मतलब मेरी स्टार्टिंग ही जो हुई ना, बहुत बेसिक हैकिंग से हुई, गेम्स को हैक करना या फिर ऐसा क्रैक करना सॉफ्टवेयर. सो इट वॉज वेरी बेसिक थिंग, बट मेरे को हमेशा वो इंट्रीग करती थी चीजें. सो दैट इज, वो इंटरेस्ट था, ऐसा इंटरेस्ट था, बट वो कभी भी उसको मैंने कैपिटलाइज नहीं करा, मोनिटाइज नहीं करा, एंड वो एज अ हॉबी ही रहा हमेशा. बट देन व्हेन आई फेल्ट कि समथिंग इज मिसिंग, कि भाई कुछ कर नहीं रहे अपनी लाइफ से, मतलब था यार, कि स्टडीज में उतना वो कर रहे थे, अच्छा कर रहे थे, ओलंपियाड में काफी अच्छी रैंक आती थी, बट वो मिसिंग थी वो चीज. सो दैट इज व्हाई आई स्टार्टेड डिफरेंट लुकिंग फॉर डिफरेंट एवेन्यूज, डिफरेंट चीजें. एंड माई ब्रदर, ही सजेस्टेड मी अ बुक, हाउ टू विन फ्रेंड्स एंड इन्फ्लुएंस पीपल, एंड दैट इज हाउ आई गॉट इनटू बुक रीडिंग. So my brother, I would say that jo bhi hoon main abhi, so that is due to my brother. He suggested me books, due to which my mind opened to various things. Mere ko kaafi cheeze samajh aayi life ke bare mein and everything. So then ek main abhi bhi usko personally abhi bhi apna purpose ko dhoond raha hoon ki kya karna chahiye mere ko apni life mein, but for the time being mere ko studies mein to bilkul interest tha hi nahi. So तो दैट इज वाई माई डैड सेड कि यार तुम अगर कुछ कर रहे हो ना तो ढंग से करो उस चीज को, ऐसा नहीं कि हाफ हार्टेडली कर रहे हो चीज को. सो आई फाउंड आउट कि फ्रीलांसिंग में मेरे को इंटरेस्ट है काफी ज्यादा, आईटी एंड फ्रीलांसिंग में मेरे को इंटरेस्ट है, मेरे को क्लाइंट से बात करने में मजा आता है, कुछ डिलीवर करके उसको मोनिटाइज करना मजा आता है उसमें. सो दैट इज वाई आई स्टार्टेड फ्रीलांसिंग. सो एज का तो कुछ मैटर ही नहीं है देखा जाए तो, इट इज अबाउट कि तुम्हें किस चीज में मजा आ रहा है तो तुम उसको पूरे अच्छे से करो. सो एज तो कुछ नहीं है, मैं सीरीज या फिर कार्टून अभी भी देखता हूँ, वो तो है ही, बट ये साथ में कर रहे हैं. मैं आई वुड से कि मैं स्टडीज को ज्यादा ना करके, उसको प्रायोरिटी ना देके इन सब चीजों को ज्यादा प्रायोरिटी देने लग गया हूँ. सो दैट इज द ओनली थिंग जो मैं कर रहा हूँ अभी. सही है यार, बिकॉज व्हेन आई वाज एट योर एज, मेरे को भी बहुत इंटरेस्ट था. आई वाज आल्सो इंटरेस्टेड इन टू ब्रेकिंग अपार्ट थिंग्स, रिमोट कंट्रोल कार को खोल के उसमें देख रहा हूँ क्या क्या होता है, कैसे कैसे चेंज कर सकते हैं. बट दिस आइडिया ऑफ फ्रीलांसिंग नेवर रियली केम इनटू माय माइंड, क्योंकि मुझे पता ही नहीं था इसके बारे में व्हेन आई वाज ऑफ योर एज. ठीक है, टेल मी व्हाट स्किल डिड यू चूज एंड हाउ डिड यू गेट योर फर्स्ट क्लाइंट, व्हाट इज दैट स्टोरी अबाउट?
ओके सो स्किल की बात करें तो मेरा हमेशा से ऐसा रहा है कि मैं ना सॉल्यूशंस अप्रोच रखता हूँ. मतलब कि जैसे मेरा एक स्टार्टअप का आइडिया है मेरे को, इट वाज अ मीम शेयरिंग प्लेटफॉर्म. तो मेरे को वो आइडिया है. सो मेरे को ऐसा नहीं था कि भाई उसके लिए मेरे को स्किल्स, मतलब मेरे को ऐसा नहीं था कि मेरे को कोडिंग करनी है या फिर कुछ ऐसा करना है. मेरे को ये था कि मेरे को वो प्लेटफॉर्म बनाना है. अब उस प्लेटफॉर्म बनाने के लिए जो भी चीजें रिक्वायर्ड थी ना, मैंने इजिएस्ट वे में उसको कोशिश करी कि मैं उसके उसके बारे में पढ़ूं, रिसर्च करूं. सो व्हाट आई केम अपॉन वाज वर्डप्रेस. सो आई लाइक जो अभी भी 50 to 60% ऑफ द वेब इज पावर्ड बाय वर्डप्रेस, क्योंकि मतलब वो काफी इजी इजी प्लेटफॉर्म है. काफी मतलब आप वेबसाइट बनानी है तो काफी इजी प्लेटफॉर्म है. एंड द थिंग इज जैसे अभी विक्स है, विक्स जो है आप उस पे इतना ज्यादा कस्टमाइज नहीं कर सकते चीजें, बट इट इज वेरी इजी. सो वर्डप्रेस इज वेरी इजी एंड इट इज हाईली कस्टमाइजेबल. आप उसमें कुछ भी कर सकते हो. तो दैट इज द रीजन मतलब मैंने वर्डप्रेस लिया, क्योंकि उसमें ऑलरेडी मेरे को प्लगइन्स, बेसिकली प्लगइन्स होते हैं. सो उससे मैं बना पा रहा था वो मीम शेयरिंग प्लेटफॉर्म, मैं उससे अचीव कर पा रहा था, उससे बना पा रहा था. सो आई लर्न वर्डप्रेस अ लॉट. मतलब जो जो चीजें उसके लिए रिक्वायर्ड थी मैंने मेरे को प्लेटफॉर्म बनाने के लिए, मैंने काफी उसके बारे में लर्न करा, सीखा. वो स्टार्टअप तो ऑब्वियसली नहीं, कुछ रीजंस की वजह से नहीं चल पाया. मतलब स्टार्ट ही नहीं करा हमने, मतलब सो आई हैड टू ड्रॉप इट. बट वन फाइन डे आई जस्ट यू नो पता नहीं ऐसी क्यों freelancer.com पे गया एंड आई जस्ट रजिस्टर्ड माई सेल्फ. सो मैंने पहले दिन अपने बस प्रोफाइल में डाला कि आई एम अ न्यू वर्डप्रेस डेवलपर एंड सिंस आई एम न्यू आई विल डिलीवर दिस इन चीप क्वालिटी. ये मैंने अपनी प्रोफाइल पे डाला था. तो इट वॉज नॉट अ गिग, इट वॉज इन माई प्रोफाइल कि मतलब मैं न्यू हूँ तो मैं आपको चीप में करके दूंगा एंड कम्युनिकेशन इज माई फर्स्ट प्रायोरिटी, ऐसे ऐसे डाल दिया मैंने. ठीक है. सो दैट वॉज वेरी लकी फॉर मी कि मैंने जिस पहले प्रोजेक्ट पे बिड करा, पहला ही प्रोजेक्ट था जिस पे बिड करा, एंड उसी दिन मेरे को क्लाइंट का रिप्लाई आ गया. मतलब दैट वाज सो लकी, क्योंकि मैंने सुना है कि आपके जीरो रिव्यूज हैं एंड आपको 2-3 महीने लगेंगे, ऑब्वियसली लगेंगे. वो मैं भी समझता हूँ वो इस चीज को, बट मेरा काफी लकी दिन था. या फिर ये समझ लो कि जो क्लाइंट को एग्जैक्टली चीज चाहिए थी ना, मैंने उसको अपनी जो मैंने बिड डाली उसको एग्जैक्टली पॉइंट आउट कर दिया कि ये चीज है, ये मैंने बना चुका हूँ, क्योंकि मैं बना भी चुका था उसको ऑलरेडी, अपना जो वो अपना प्लेटफॉर्म बना रहा था. सो एग्जैक्टली आई पॉइंटेड दैट थिंग आउट एंड फॉर्चुनेटली मतलब उस समय भी ऐसा था, कुछ पता नहीं था ज्यादा कुछ, तो मैं अपने आपको अंडरकट कर रहा था. मतलब जितना बिड करा, $100 बिड करा था लेट्स सपोज मैंने, तो मैंने उसको मतलब मेरे को पता नहीं था. मतलब ये तो काफी कॉमन से थे कि अगर आपने $100 बिड करा है और वो आपको कांटेक्ट कर रहा है वापस, तो मतलब ही सैटिस्फाइड इन $100, वो करवा लेगा $100 से. बट फिर भी पता नहीं क्यों मैंने उसको ऐसे कर दिया कि मैं आपको $60 to $70 में कर दूंगा. पता नहीं, मतलब उसने कुछ कहा भी नहीं था, बट फिर भी आई अंडरकट माय सेल्फ एंड उसने फिर मेरे को थोड़ा सा करा. मतलब वो एक्चुअली कह सकते हो कि क्लाइंट भी काफी अच्छा था, मतलब ही स्टिल माय क्लाइंट, उससे अभी भी काम कर रहा हूँ मैं. काफी अच्छा क्लाइंट था. सो यूएसए में था तो मतलब उसकी जो वैल्यूज थी ना, मतलब मैं कहूंगा कि मैं क्लाइंट को भी अप्रिशिएट करूंगा कि काफी अच्छी थी. उसने मेरे को ट्रस्ट करा, सबसे पहली बात मेरे जीरो रिव्यूज थे, उसने मेरे को ट्रस्ट करा जस्ट बिकॉज मतलब एक छोटी सी कॉन्वर्सेशन पे. सो उसने भी मतलब मैं कह सकता हूँ उसी की वजह से मेरी ये स्टार्ट हुई जर्नी. तो ये मेरे फर्स्ट लाइन की स्टोरी थी, तो मतलब ऐसा ही था. तो एक बात बताओ, व्हाट डू यू थिंक अबाउट लाइक वर्डप्रेस डेवलपमेंट, जैसे कि freelancer.com पे इट्स क्वाइट सैचुरेटेड आई फील. मतलब आई हैव ओपन्ड अप freelancer.com, आई टू मेड माय ओन अकाउंट, बट आई फील दैट वहाँ पे द प्रोजेक्ट्स आर क्वाइट चीप. मतलब दैट्स जस्ट माई ओपिनियन एंड द पीपल बिडिंग आर लाइक टू मैनी. व्हाट डू थिंक अबाउट दिस? सो राइट, एब्सोल्युटली राइट. मेरे को अभी भी लगता है उस चीज को फ्रीलांसर अपवर्क पे तो कह सकते हो कि आपको ना एक्चुअली काफी स्क्रीनिंग प्रोसेस पे जाना होता है. तो अपवर्क पे तो मेरा बैन ही हो गया था अकाउंट कह सकते हो, क्योंकि मैं 14 साल का था तो उन्होंने मेरा अकाउंट ही बैन कर दिया था. सो अपवर्क पे तो आप कह सकते हो कि मतलब कम बिड्स आती हैं रिलेटिवली, और क्वालिटी बिड्स आती हैं उसके. उधर प्रोजेक्ट की जो वो भी होती है, प्राइसेस भी थोड़े हाई लेवल पे रहते हैं. फ्रीलांसर पे मैं कहूंगा मेरे को वो प्लेटफॉर्म ही ना, मतलब काफी उसपे स्कैम भी चलता है. मैं मतलब इवन दो इट्स गुड गुड प्लेटफॉर्म, वेरी गुड प्लेटफॉर्म. हाँ राइट, उसपे सिक्योर. एंड उसमें क्या रहता है कि बहुत बार आपको क्या आएगा, मतलब बहुत क्लाइंट्स भी जो है ना फेक फेक प्रोजेक्ट डालेंगे. मतलब उसी दिन ज्वाइन करा, मतलब पता नहीं किस वजह से होता है, मेरे को अभी भी नहीं पता, बट काफी मतलब ऑब्वियसली कुछ स्कैम करने के लिए होता होगा. बट दे से कि हमको ऐसी वेबसाइट बनवानी है तो आप हमें इधर जीमेल पे कर दो. ठीक है. तो मैं भी पहले मतलब जब पहला प्रोजेक्ट हो भी गया था, फिर भी मेरे को इसके बारे में आइडिया नहीं था, तो मैंने एक बार मेल भी करा था उनको. तो उन्होंने फिर मेरे को समझ आ गया था, उन्होंने वापस भी मेल वेल करा तो फिशी चल रहा है, तो मैंने उसको छोड़ दिया. बट काफी स्कैम भी चल रहा था. तो
फ्रीलांसर पे मैं कहूंगा कि इट्स नॉट सच अ ग्रेट प्लेटफॉर्म अगर आपको एक बहुत अच्छा करना है, तो फ्रीलांसर तो है ही नहीं अच्छा प्लेटफॉर्म ज्यादा. बट जहां तक की बात रही सैचुरेशन की, तो मैं कहूंगा कि सैचुरेशन तो काफी है. मतलब मैंने खुद वर्डप्रेस का प्रोजेक्ट डाला था, सो 100 bids आई थी मेरे को, अप्रोक्सीमेटली 100 bids, एंड मतलब बहुत कम कम लोग कॉस्ट पे लोग कर रहे थे. अब मैं इसमें ये कहूंगा कि तीन तरीके के लोग हैं, या तो आपकी बहुत टेक्निकल स्किल बहुत तगड़ी है तो आपको प्रोजेक्ट आराम से मिल जाएगा, तो उसमें कोई सैचुरेशन नहीं है. आपकी टेक्निकल स्किल बहुत अच्छी है तो उसमें कोई सैचुरेशन नहीं है. सेकेंड इज अगर आपकी टेक्निकल स्किल अच्छी है, मतलब नॉर्मल है, आप बना सकते हो वेबसाइट, एंड आपकी सॉफ्ट स्किल्स अच्छी है, सो उसमें भी सैचुरेशन नहीं है. मतलब आप तब भी क्लाइंट्स ले लोगे, आप आराम से ले लोगे, क्योंकि बहुत कम लोग हैं ऐसे जो कम्युनिकेट अच्छे से कर पाते हैं क्लाइंट को, इंग्लिश नहीं आती बहुत सारे लोगों को तो. हाँ, एग्जैक्टली. सो दैट इज द थिंग. एंड थर्ड इज कि थर्ड तरीके के लोग हैं जिनको टेक्निकल स्किल उनकी बस अच्छी है, मतलब टेक्निकल स्किल वो वेबसाइट बना लेते हैं, उनकी सॉफ्ट स्किल अच्छी नहीं है, टेक्निकल स्किल बहुत सुपर हार्ड नहीं होंगी, तो उनको दिक्कत आती है सबसे ज्यादा. मैं बता रहा हूँ, उनके लिए सैचुरेशन है काफी, हर चीज में उनके लिए सैचुरेशन है. जो कोई भी आप ग्राफिक डिजाइनिंग भी ले लो, सोशल मीडिया मार्केटिंग भी ले लो, या फिर वेबसाइट डेवलपमेंट भी ले लो, उनके लिए सैचुरेशन रहेगा उस चीज में. तो मैं ये सजेस्ट करूंगा कि आप अपनी सॉफ्ट स्किल इंक्रीज करो काफी अच्छे लेवल पे, या फिर अपनी टेक्निकल स्किल बहुत फाड़ बनाओ. तो ये चीज है. ठीक है, हाउ डू यू गेट क्लाइंट्स राइट नाउ? मतलब अभी डू यू स्टिल यूज freelancer.com, या फिर यू हैव योर ओन मेथड? एंड टेल मी अ लिटिल बिट अबाउट योर ओन एजेंसी दैट यू हैव स्टार्टेड. हाँ, सो इट इज लाइक कि स्टार्टिंग में तो आई यूज freelancer.com. व्हाट आई यूज टू डू इज, इवन दो इट्स अगेंस्ट देयर टर्म्स ऑफ सर्विसेज, आई डू नॉट रियली केयर. लाइक यार, वो एट द एंड ऑफ द डे 10% कमीशन ले लेते हैं उस चीज का, जो काफी ऑलरेडी मतलब उसमें काफी कम प्राइसेस है, 10% कमीशन ले लेते हैं. सो मेरा भी क्लाइंट था, एंड ही वाज अराउंड लाइक 2002 से था वो freelancer.com पे. सो उसने कहा मेरे को कि आप बाहर आ जाओ इसके फ्रीलांसर के, हम वो तो तरीके होते हैं, आप उनको मेल वगैरह कैसे दे सकते हो अपनी. तो मैं बाहर आ गया, तो वी कॉन्टेक्टेड यूजिंग साइट, तो फ्रीलांसर का कुछ इन्वॉल्वमेंट रहा ही नहीं. तो मतलब मैं ट्राई करता हूँ, ऐसा कर लेते हैं कि जनरली ऐसे करते हैं कि फ्रीलांसर पे जाते हैं. मतलब अभी जो स्ट्रैटेजी अभी तक रही है, अभी चेंज हो गई है, बट अभी तक थोड़े टाइम तक क्या रही थी कि जाते थे फ्रीलांसर पे, एंड क्लाइंट से एक काम लिया छोटा सा, बहुत चीप रहता था. मतलब $10-20 के लिए मैं दो दो दिन लगा रहा हूँ, ऐसे चीप वर्क करता हूँ मैं. मतलब मैं अभी भी करता हूँ उस चीज को, मैं फ्री में भी करता हूँ उसको. बट उससे क्या होता है कि एक प्रोजेक्ट हो जाता है ना आपके साथ क्लाइंट के साथ, तो काफी आप आगे के लिए वो आपको ही कॉन्टेक्ट करेगा, मोस्ट प्रॉब्ली यही सिनेरियो रहेगा. क्योंकि मतलब ट्रस्ट थोड़ा बहुत आ जाता है आपको पहले प्रोजेक्ट के बाद में, ट्रस्ट आ जाता है, वो बिल्ड होना शुरू हो जाता है. तो मैं अभी भी करता हूँ उसको. तो मैं जनरली क्या करता हूँ, फ्रीलांसर पे बिड करी बहुत चीप में, मतलब छोटे छोटे प्रोजेक्ट में बहुत चीप बिड करी, एंड फिर उसको बाहर ले गए फ्रीलांसर से, देन उससे आगे बड़े प्रोजेक्ट साथ बिड करी. तो अभी तक तो ये रहा है मेरा, मतलब ये रहा है अभी तक. सो और जो अब स्टार्ट कर रहा हूँ मैं, सो दैट इज लाइक कि यूएसए की स्मॉल बिजनेस लिस्ट ली, एंड उनको कोल्ड कॉल करा, कोल्ड ईमेलिंग करी, वो आई एम स्टार्टिंग नाउ. And the second thing is, since एक अच्छा capital generate हो चुका है अब, तो I am planning to start Google Ads and all. So अभी उसको सीख रहे हैं, उसकी भी skills ले रहे हैं, तो मैं खुद ही सोच रहा हूँ उसको करने की, तो वो कर रहे हैं. And second thing is, why I established this agency. Establish तो अभी करनी है, मतलब legally उसका है, but brand start कर रहा हूँ मैं बनाना उसका. So it is because सबसे पहले एक आपका एक ब्रांड वर्सेस आप इंडिविजुअल होना, एक ट्रस्ट जो इनिशियल, देखो मतलब अगर आप इंडिविजुअल हो, आपने उसके साथ दूसरे बंदे के साथ एक प्रोजेक्ट कर लिया, तो वो ट्रस्ट कर सकता है आपको. बट इनिशियल जो आपकी फर्स्ट कम्युनिकेशन होगी, उसमें इट्स वेरी इंपॉर्टेंट दैट यू आर समथिंग लाइक, वो तुम्हें एट द एंड ऑफ द डे वो प्रोजेक्ट तभी तो देगा जब उसको लगेगा कि तुम इसको डिलीवर करने के लिए कैपेबल हो. सो इट्स इंपॉर्टेंट कि आप एक ब्रांड हो. सो ब्रांड एक मतलब एक ब्रांड से एक वो ट्रस्ट की फीलिंग आती है. सो दैट इज व्हाई आई एस्टैब्लिश्ड दिस ब्रांड एंड एन एजेंसी. सो दैट इज द सोल रीजन राइट नाउ कि मैंने उसको एक ट्रस्ट का रीजन लाने के लिए वो एस्टैब्लिश करा. सो दैट इज द, मुझे बिलीव नहीं हो रहा कि आई एम टॉकिंग टू अ 14 ईयर ओल्ड. सो दैट इज लाइक कि मेरे को मतलब काफी नॉलेज जो जिस चीज से आई ना, आई वुड से कि माय ब्रदर रिकमेंडेड मी अ लॉट ऑफ बुक्स. सो उसकी ही वजह से जो मेरे को नॉलेज है, या फिर आपको लग रहा है कि मैं 14 साल का नहीं हूँ, वो उसी की वजह से है, बिकॉज ऑफ द बुक्स आई रेड. उसने मेरा इतना ज्यादा मतलब माइंड को खोला है
मतलब इट इज इमेंस जो बुक्स में आपको नॉलेज मिल जाती है, वो आपको 10 10 20 20 साल करने के बाद भी नॉलेज नहीं मिल सकती, क्योंकि आप ये समझो आपको एक 300 पेज की बुक में एक बंदे की पूरी लाइफ पढ़ने को मिल जाती है. सो दैट इज द रीजन आप बुक्स को पढ़ना चाहिए आपको. सो उसी से मेरे को मतलब काफी नॉलेज आई है, मतलब बुक्स से मतलब काफी अच्छे स्किल्स एंड जो भी आई है सॉफ्ट स्किल्स है. आई वुड से कि माय ब्रदर की ब्रदर की वजह से जो उसने बुक्स बताई तो उसकी वजह से ही आई है. सो इन दिस केस आल्सो आई वुड से कि माय ब्रदर एंड माय फादर एंड माय मदर आर वेरी वेरी सपोर्टिव. मतलब काफी मैंने सुना है इंडियन पेरेंट्स काफी वो होते हैं, मतलब दे डू नॉट कंजर्वेटिव उनको हाँ कंजर्वेटिव होते हैं, बट मेरे फॉर्चुनेटली मतलब मेरे पेरेंट्स आर लाइक कि मतलब मेरे को बल्कि एक होता है कि आप उनको कन्विंस कर रहे हो एक चीज के लिए, बल्कि वो मेरे को वो करते हैं मतलब मोटिवेट करते हैं उस चीज के लिए एंड दे सजेस्ट मी थिंग. उनको इतना एक्सपीरियंस है कि वो उसमें सजेस्ट करते हैं, बल्कि हेल्प होती है मेरी उनसे. ये नहीं कि दिक्कत हो रही है उनकी वजह से, एक तो उनकी भाई मतलब वो अलाउ ही नहीं कर रहे चीजें, बट मेरे को बल्कि वो चीज नहीं है, बल्कि ऑन द कॉन्ट्रेरी बहुत ज्यादा हेल्प होती है मेरे को उनकी वजह से एंड स्पेशली माई ब्रदर. उनकी वजह से ही मतलब मेरी जो थिंकिंग है वो चेंज हुई है एंड लाइक आई वुड से इट इज ऑल ड्यू टू माई ब्रदर. मतलब आई वुड से अमेजिंग ब्रो, ऐसा भाई सबको मिलना चाहिए. ठीक है, ओके. व्हाट वुड बी योर वन लास्ट मैसेज टू पीपल दैट इज वॉचिंग दिस वीडियो राइट नाउ, मे बी दे आर इन कॉलेज, मे बी दे आर इन स्कूल, व्हाट इज द बिगेस्ट लेसन दैट यू हैव लर्नड फ्रॉम योर एक्सपीरियंस ऑफ वर्किंग विद क्लाइंट्स? सो द मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग इज यार एट द एंड ऑफ द डे ना क्लाइंट्स भी एक ह्यूमन है, मतलब उनकी ईगोज है, हमारी भी ईगो होती है जैसे उनकी भी ईगो है, तो आपको उनसे डील करने के लिए अच्छे ट्रस्ट रिलेशन एक अच्छा रिलेशनशिप बनाने के लिए सो यू हैव टू पुट इन सम एफर्ट्स. मतलब आपको उसके बारे में सबसे पहले सीखना पड़ेगा. सो आई वुड सजेस्ट राइट नाउ जो भी अभी देख रहा है ना, एक बुक है हाउ टू विन फ्रेंड्स एंड इन्फ्लुएंस पीपल, यू गो राइट नाउ एंड जैसे भी पढ़नी है उसको पढ़ो, बिकॉज इट गिव्स यू मतलब ऐसा होगा कि मतलब लोग 20-20 साल वो गलतियां करते रहेंगे, मतलब लोगों से लोगों बिकॉज एट द एंड ऑफ द डे आप ह्यूमन से जो पीपल स्किल्स है ना दैट इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. आप किसी भी टॉप लेवल मैनेजमेंट में चले जाओ या फिर कहीं पे भी करो ना, इट इज ऑल बट पीपल, मतलब सारी जगह लोग ही तो है एट द एंड ऑफ द डे. सो इट इज वेरी इंपॉर्टेंट दैट यू लर्न द आर्ट ऑफ डीलिंग विद देम, यू हाउ टू इन्फ्लुएंस देम एंड हाउ टू मेक फ्रेंड्स विद देम. लाइक मतलब आप उनसे अगर उस बुक को पढ़ोगे आई गारंटी यू आपको इतनी सारी नई चीजें पता चलेंगी जो आप इतने टाइम से गलत कर रहे थे. सो ये काफी इंपॉर्टेंट चीज है, मैं कहूंगा कि क्लाइंट से डील करना एंड लोगों से डील करना द आर्ट ऑफ दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट टू लर्न. सो मैं कहूंगा कि अभी जाओ बुक पढ़ लो हाउ टू विन फ्रेंड्स एंड इन्फ्लुएंस पीपल. सो दिस इज द सिंगल बिगेस्ट लेसन आई वुड से कि जो मैं देना चाहूंगा ऑडियंस. Definitely, I'll link that book in the description. People can check that out. Okay, bro, thank you so much for joining me here for this session. It was amazing talking to you. मुझे काफी FOMO हो रहा है अभी कि मैं क्या कर रहा था when I was at 14. But anyhow, it was amazing talking to you and love to have you again on the channel. So yeah, that was pretty much it. I hope you got to learn something from it. He has this jugadu mindset that okay, once I have gotten the project, I will get it done somehow. Either through outsourcing it to other people or by doing it himself. So I think that's something interesting. So yeah, I hope that this was insightful. I hope you learned something from this. Hit the like button, subscribe to this channel. And yeah, follow me on Instagram at ishansharma790. Also, you can check out the playlist that I have on freelancing. A lot of people have learned from that. Like he also was looking at those videos that I have done, interviews with other freelancers. You can check that out as well if you're interested.